तो आखिर कोई बिना सर के भी जिंदा रह सकता है क्या? तो यार 1940s में एक माइक नाम का चिकन था जो कि सिर कटने के बाद भी 18 महीने तक जिंदा रहा। तो पोल्ट्री फार्म में रोज की तरह चिकन कटिंग हो रही थी एंड परफेक्ट टाइम पे कुल्हाड़ी से एक इम्पॉसिबल कट लगा जिससे चिकन का सिर तो कट गया बट वो स्टिल जिंदा था और चिकन का ब्रेन स्टेम उनकी गर्दन से ऊपर होता है एंड वो कट से बच गया था, जिसकी वजह से चिकन न सिर्फ सांस ले पा रहा था बल्कि उसको ड्रॉप की मदद से खाना भी दिया जा रहा था। और ये चीज काफी पॉपुलर हो गई जिस वजह से माइक को सोर्स के लिए ले जाने लगे। और उस टाइम पे भी माइक $45 यानी कि इंडियन करेंसी में 3,73,500 रुपीज कमाता था। बट अचानक माइक की चोकिंग से एक टूर में डेथ हो गई। आज भी वो टाउन माइक द हेडलेस चिकन डे के नाम से सेलिब्रेट करता है।